हेलो भाई साहब, राम राम, जय श्री राम। हम आपको अपनी ट्रैक्टर की प्लेट खोलेंगे ज़रा। क्लिच टाइट दब रही थी हमारी बहुत ही ज़्यादा। ये देखो, आशा का दम नहीं रही है कि हम प्लेट खोल के इसमें देखते हैं क्या मसला है इस प्लेट में इसकी। भाई लोग, किसी को समझ आया तो बता देना। पहले को प्लेट दिखाता हूँ को कैसी हो गई। वो ये बंदा तो बरूदा नट बोल्ट कहना रख सकते तुम रख देना था गिर गए तो। अच्छा, पानी डाली इसमें, ये क्या कहेगा भाई। हम इसमें पहले में पानी डालेंगे, देखते हैं क्या होती है, दिखती है नहीं दिखती है, कार्बन कितना दिखता है। आगे पानी से जंग पता लगाएगी दोबारा। तेल डाल देंगे ना जंगे ताई। जाओ और जा रहे हैं पानी में। और कितने चले जाएगा हम पानी। और कि तुम जाओ, और कि तुम जाओगे तो तेल ना लेकर तुम जाओ सब हैं। देखो भाई, सब डाल तो रहे हैं पानी, क्या होती है इसमें कमी काम। देखिए, मैं इसमें पानी डालिया हूँ ट्रैक्टर में और इसमें CL है। सब गटबट कर रहा हूँ मैं आज। मेरी अकल देखो कितनी बड़ी है। बस डाल दे बाल्टी, अभी बाल्टी। चलो भाई, अब देखते हैं क्लच आप चालू करते हैं हम ट्रैक्टर को। ऐसे करता है, गरम करा है। अरे ऐसा नहीं भाई, तुझे क्या मालूम। चल स्टार्ट करिए, 1 मिनट जरा। 2 बोल्ट खींच, तो 2 बोल्ट जरा, 2 बोल्ट खींच चला इसके भाई। हम इसके 2 बोल्ट खींच रहे हैं गैस के। फिर 1 मिनट चलाएंगे, कम से कम 1 मिनट। चलो भाई, चालू करिए। बुल्टी गिरा दे एक बार में, कि एक बार चलने में यही पूछ दबा। मारेगा पूरा प्लेट। दबा छोड़, दबा छोड़। देखो बिल्कुल बढ़िया करके। जय बाल्टी। बाल्टी कितना कचरा लगा रहा है भैया, देखो। आज उसने फिनिश करेंगे दोबारा फिर से हम। भाई लोगों, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए कुछ मत करना, पर आपके लिए बहुत बढ़िया वीडियो है। डालो ही पानी इसमें। ये हमारा खुद का एक्सपेरिमेंट्स है, में देखते हैं क्या होता है। क्लिच बिल्कुल फोकस चलने लगा।
ये और हमारा ये बड़ा ट्रैक्टर है। चेक करो भाई, पूरा पानी भर दिया है। ये देखो लेवल डिफेंस। चाबी है, चाबी से खींचे जैसे। नीचे वाली मार दे हाथ थोड़ी सी, बस चाबी यहीं रख दे। चल स्टार्ट करो, पहले दबा क्लिच। देखो भाइयों, फिर हम स्टार्ट करके इसकी क्लिच। कितना कारा कारा माइल निकला दोबारा में। और हमारे इतना बड़ा ट्रैक्टर है कि पूरा है। इसकी देखो आज पता चल गई कि सेल्फ से पानी भरा था। तो क्या जमा कर चला के पूरा चला। देखो मैं देखूँगा, बैठिए। अगले ले, एक चक्कर अगले ले जाओ। और भाई से रमा हो रहा है, थोड़ा चला के चेक करा है। अब इसका पानी निकाल देंगे आराम से। बस अब इसकी प्लेट खोलेंगे। बंद मत कर रहा है, प्लेट खोल प्लेट। पहले नीचे आ, बोल नीचे वाला, नीचे वाला। देखो भाई साहब कितना कारा कारा कचरा निकल रहा है। देखो भाई इसकी हालत देखो, क्या हालत हुई है। ये देखो कितना, मैं आपको धोने दिखाऊँ कितना कारा कारा कचरा। देखो ये देखो भाई साहब, ये लेकर कारा कचरा। पानी डालियो ऐसे करके पानी। रुक जा, एक मिनट रुक जा भाई। ये अपनी नरकी निकाली अपनी भाई, ये नरकी है। और इससे हम कचरा निकालेंगे। और पहले कैसे करता है। बस सर सही है। चल तो अगले को
राम भीतर लगा कर दिया, हमें लगा कर दिया ना 1 मिनट से। बॉडी खुली हुई है ना छोटी वाली। वो महिला थी, महिला बाल खुली हुई है। बंदी वो बाल तो आते बस पानी। हाँ चल लगा है वो पानी तो पीछे का तेरा पीछे को। तो दीवार पे आती ना कार्बन हिंद तक मार रही ना बाजी यही और हिंद ना मार रही हो क्या कर ले यहाँ कोई अगले को। चला किलिस को चला, किलिस को चला। चला किलिस को चला, ऊपर चला निकल गए। बंद कर ले, बंद कर ले, बंद। सही है वो है। रोक ला बंद करना है। सब सफाई कर दी जाएगी जंग, सब सफाई की पता इतो दबाई कलश हल्को सो इतो दबाया कलश भाई इतो केर पे तो हल्को दबे और जो जा रहा है यहाँ पूरे पहले से दबा दे तो टूटे जा खुश रहे। वो तो पीटी साइड पर है पूरी तो दबा के बस 2 नीचे दब जाए पीठ साबित को बस ये तक दबा ना आते के लिए दबा ना आते बताओ। भाई ना जाओगी पानी लेकर बाहर हाथ हाथ कितना को उल्लम को लेकर रहा हूँ लेकर तो भाई ना मैंने
टैंक में पानी ना है पर ना टैंक हल्को पानी देखो तो जरा सो जब पानी वहाँ से रो है उधर से सेल्फ लंग से ये तो बूंदे लेकर पसे मार गया वो तो गंगा जी में तारो ना तो बुद्धि से भरो पानी पकड़ लगाओ ना होता है वो वे लगो पैकिंग जी हाँ वीडियो पानी की होगी अगली वीडियो तेल की दिखाता हूँ